भाजपा प्रधान श्वेत मलिक ने आज अमृतसर में प्रेस वार्ता की और साथ ही उन्होंने कांग्रेस की सरकार पर निशाना साधा। साथ ही देश की केंद्र की सरकार के द्वारा चलाई गई आयुष्मान योजना में राज्य की कांग्रेस सरकार के शामिल न होने के कारण उन्होंने कांग्रेस को कोसा। उनका कहना है कि देश के प्रधानमंत्री ने दुनिया की सबसे बड़ी सेहत बीमा योजना को शुरू किया और देश के हर राज्य ने इसको लागू किया, लेकिन आज पंजाब ने इसको नकार दिया है। साथ ही केंद्र सरकार 5 लाख का बीमा करा रही है। मैं आज बड़ा महत्वपूर्ण विषय लैके आया। मैं धन्नवाद करता प्रधानमंत्री मोदी जी का कि उन्होंने दुनिया की सब तो वड्डी हैल्थ स्कीम, लोगों की जान बचाने वाली स्कीम जी आयुष्मान भारत की स्कीम कल लागू की। असीं धन्नवाद करने उन्होंने, पर अफसोस ये है कि 30 स्टेटा ने वो स्कीम लागू की, पर इस पंजाब सरकार ने, लोक विरोधी पंजाब सरकार ने स्कीम लागू नहीं की। और 2 करोड़ पंजाबी जिहदे गरीब ने, मजदूर ने, दलित ने, किसान ने, फौजी ने, महिलावां ने, उन्हों की जान जिहड़ी हैगी है खतरे च पाती है। एक ऐसी अच्छी स्कीम है मोदी साहब की कि जिस स्कीम के 5 लाख रुपए का बीमा हर उस व्यक्ति को मिलेगा जिहड़े बेनीफिशरी ने। 12,000 करोड़ रुपया मोदी जी ने ये आवंटित किया स्कीम के लिए। और इसका जो कार्ड बनना हेल्थ कार्ड, वो लोगों को दफ्तर के चक्कर नहीं लाने पैणगे। आधार कार्ड के बेस से लोगों के घर तक कार्ड पहुँचणगे और किते भी वो कार्ड ले लो, जिसे प्राइवेट हॉस्पिटल भी होणगे, सरकारी हॉस्पिटल भी होणगे, कैशलैस इलाज, भावें तुसीं दवाई लैनी है, भावें तुसीं डॉक्टर की फीस है, चाहे तुहाडे कोई टेस्ट हो रहे हैं, चाहे तुहाडा कोई ऑपरेशन हो रहा है, हॉस्पिटल ही रहन दा, प्लस सर्जरी तो बाद ऑपरेशन तो बाद 10 दिन हॉस्पिटल तुसीं होर रह सकते हो। सो एक तरह नाल उन्होंने जान बचाई है। पर अफसोस कि कैप्टन अमरिंदर सिंह जिहड़े ने, उन्हों की सरकार ने इस स्कीम ते साइन नहीं किए और 2 करोड़ पंजाबियों का जीवन खतरे च पाता है। मैं उन्होंने तो जवाब मंगना कि जब 60% केंद्र देने को तैयार है, 40% अपना हिस्सा बचाने की तुहानूं की हक है कि 2 करोड़ निर्दोष पंजाबियों का जीवन तुसीं खतरे च पा दो। और नाल चेतावनी देंगा मुख्यमंत्री नूं कि जिन्ना भी जानी नुकसान होएगा स्कीम ना लागू करन दा, उहदी सीधे जिम्मेवार पंजाब की सरकार तुहाडे नेतृत्व विच होएगी, क्योंकि तुसीं जन विरोधी सरकार हो। तुसीं डिवेलपमेंट बंद करती है, तुसीं समाज भलाई दी स्कीमां, बुढ़ापा पेंशन, विधवा पेंशन, शगन स्कीम, वो सारियां बंद कर दित्तियां ने। तुसीं अज आम जनता का जीना दूभर कर दिता है। अज तुसीं जो वादे कीते सी कि यूथ नूं असीं टैबलेट देंगे, यूथ नूं नौकरी देंगे, बेरोजगारी भत्ता देंगे, झूठ। उस तो बाद किसानों का 90,000 करोड़ का करजा माफ करांगे, झूठ। महिलावां नूं 33% उन्होंने आरक्षण करांगे नौकरियां, तुसीं एक नौकरी जिहड़ी है वो पंजाब विच अज तक नहीं दित्ती। तुसीं हर वर्ग के नाल धोखा कीता है, झूठ बोलिया है। और वही कारण है कि तुसीं लोकां तो बचते फिर रहे हो। इस वेले लोगों की जान तो तुसीं भी डरदे हो, तुहाडे MLA भी डरदे ने, तुहाडे मंत्री भी डरदे ने। सो इहदे इलावा विकास के लिए सेंटर जिहड़ा जिन्नियां स्कीमां भेज रहा, हज़ारां करोड़ रुपए जिहड़े सेंटर ने भेजे ने, तुहाडे कोऑपरेशन ना करन नाल अज रुपए अनयूटिलाइज पे हुए ने। तुहाडा फेल वित्त मंत्री है मनप्रीत सिंह बादल, तुहाडा फेल लोकल बॉडी मंत्री है नवजोत सिंह सिद्धू, फेल तुहाडा कैबिनेट है। सो मैं यही कहांगा कि जनता के हित दे विच इस सरकार नूं जिहड़ी काम ही नहीं कर सकी, अफसरां दे हत्थ 'च राज आ गया, कानून व्यवस्था का गुंडागर्दी का राज है, डाके पै रहे ने, लुट्टां हो रही ने, अज नशा घर घर विक रहा जाके। और अज तुहाडा रेत माफिया जिहड़ा वो निडर हो के सरकारी अफसरां ते हमले कर रहा है, MLA दी पग्गां उतर रही ने, जिहड़े लोग विरोध करते हैं फौजी दी लत्तां तोड़दियां। सो ये जंगल राज जो है तुहानूं जनता खदेड़ देगी। उस तो पहले इज्जत के नाल तुसीं आप त्याग पत्र दे दिओ। और श्रोमणी अकाली दल और भाजपा जिन्हें शानदार सरदार प्रकाश सिंह बादल जी के नेतृत्व में राज चलाया, 30,000 करोड़ रुपए के नाल असीं घर घर मुहल्ले मुहल्ले तक, कस्बे कस्बे तक, शहरों के विच सड़कां बनाईयां ने। सारे पंजाब नूं पावर सरप्लस किया, कोई बिजली का कट नहीं। जो पंजाब तुसीं रोंदा पंजाब दे गए सीगे, उस पंजाब नूं रस्ते दे उत्ते असीं लै के आए हैं। और भारतीय जनता पार्टी पंजाब इस जिहड़ी सरकार का पर्दाफाश करने लई 2 अक्तूबर तो पद यात्रा शुरू कर रही है, जिहदे विच असीं घर घर जावांगे, जन जन कोल जावांगे और ये सरकार जिन्हें धोखा दे के सरकार बनाई है उसका पर्दाफाश करांगे। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने प्रधानमंत्री को मांग की कि करतारपुर का रास्ता खोलिया जाए, इस बारे तुहाडा की कहना? ये मांग कोई कैप्टन अमरिंदर सिंह जी की नहीं, बहुत लंबे समय तो भारत सरकार जिहड़ी है वो इहदे ते प्रयासरत है।
ਪਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਕ ਆਤੰਕਵਾਦੀ ਰਾਸ਼ਟਰ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਆਪਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਤੇ ਹਰ ਦੇਸ਼ਵਾਸੀ ਦੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿ ਰਸਤਾ ਖੋਲਿਆ ਜਾਏ। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अकाली दल और भाजपा की जबर विरोधी रैली के बाद लंबी हल्के में रैली करने का ऐलान किया है। क्या आपको लगता है कि कैप्टन लंबी हल्के में रैली करने में कामयाब होगा, क्योंकि वहां से उसे हार मिली थी? शुक्र है कि कुंभकर्ण की नींद में सोए हुए मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह उस चिर निद्रा से जागे और आज रैली के लिए निकले। मैं तो स्वागत करना कि कुछ कैप्टन साहब निकले दे है कितों महल चो, उन्हें दफ्तर जाते ने ना वो किसी शहर ही जाते ने। मैं ये प्रकाश सिंह बादल जी ਨੂੰ ਇਹ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰਤਾ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਹਿਲ ਚੋਂ ਅੱਜ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ। ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸਪੌਂਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਪਹਿਲੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਰੈਲੀ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰੇਗੀ ਕਿ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੈਲੀਆਂ ਕਰ ਗਏ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਝੂਠੇ ਵਾਅਦੇ ਲਾਰੇ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰ ਗਏ ਸੀਗੇ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿੱਥੇ ਹੈ।